أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان رحمان نے یعنی خدا نے علم القرآن تعلیم دی قرآن کی تعلیم دی خلق الانسان اسی نے انسان کو پیدا کیا علمہ البیان اور اسی نے بیان کی تعلیم دی سورہ رحمان کی آیت مبارکہ ہے شروعات کی آیت مبارکہ ہم لوگوں کو اسے یاد رکھنا چاہیے خلیفۃ اللہ امام الکائنات حضور میرا سید محمد جونپوری مہدی موعود علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اللہ کے حکم سے فرمایا کہ جہاں پہ اللہ کہہ رہا ہے کہ خلق الانسان علمہ البیان یعنی انسان کو بنایا اور اسے بیان سکھایا اس سے مراد فخ تیری ذات کہ پہلا جہاں پہ اللہ کہہ رہا ہے کہ اللہ نے رحمان نے قرآن کی تعلیم دی اس سے مراد محمد رسول اللہ کی ذات مبارکہ ہے پھر بعد میں پھر انسان کو پیدا کیا تخلیق کی اور اس کو بیان سکھایا اس سے مراد خلیفۃ اللہ امام الکائنات حضور میرا سید محمد جونپوری مہدی موعود علیہ السلام کی ذات مبارک ہے اسی طرح سورہ قیامہ میں بھی اللہ تعالیٰ کا ارشاد مبارک ہے جہاں پہ اللہ فرما رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم لا تحرک بھی لسانک لتعجل بھی ان علینا جمعہ وقرآنا فإذا قرأناہ فاتبع قرآنا ثم ان علینا بیانا یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم وحی کے پڑھنے کے لیے اپنی زبان نہ ہلایا کیجیے تاکہ آپ اس کو جلدی یاد کر لیں اس کا جمع کرنا اور پڑھوانا ہمارے ذمے ہے بس جب ہم پڑھا کریں فیضا قرآنہ فتب قرآنہ پس جب ہم پڑھا کریں تو سنا کیجیے ثم انا علینا بیانا پھر اسی طرح پڑھا کیجیے پھر اس کا بیان کرنا ہمارے ذمے ہے امام مہدی موعود علیہ السلام نے یہاں پہ فرمایا کہ اللہ نے جو ذمہ داری لی ہے کہ اس کا بیان کرنا ہمارے ذمے ہے اس سے مراد امام مہدی موعود علیہ السلام کی ذات مبارکہ جہاں پہ اللہ نے ذمہ داری لی کہ ہم بیان کریں گے اب اس سے مراد یہی ہے جہاں پہ اللہ کہہ رہا ہے کہ اللہ ایک قوم کو لائے گا تو یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ اللہ ایک قوم کو لائے گا مطلب اللہ آنے والا ہے اس سے مراد یہی ہوتا ہے کہ اللہ کے آنے سے مراد اللہ کا خلیفہ آنا ہوتا ہے اللہ کے کسی کو تعلیم دینے سے مراد اس کا خلیفۃ اللہ آنا اور جو ہے وہ بیان کرنا تو جہاں پہ اللہ نے بیان کی ذمہ داری لی کہ اللہ اس کا بیان ہمارے ذمے ہے تو اللہ جو ہے اپنے کسی نائب کو بھیجائے گا اور اس کا بیان کرائے گا اسی مراد امام مہدی موعود علیہ السلام کی ذات مبارکہ ہے آپ نے سیرت مبارکہ میں سنا ہے کہ مہدی موعود علیہ السلام کے بیان قرآن کے تعلق سے جو مختصر سے اپنے پاس جو روایت مبارکہ ملتی ہے جہاں پہ مہدی موعود علیہ السلام کا وہ مراد الہی والا جو بیان تھا جس کی تاثیر کا ایسا اثر تھا کہ لوگ اسی بیان میں مدہوش ہو جاتے اللہ کے دیدار سے مشرف ہو جاتے میں اسلام بیان کرتے جاری کرتے آپ کے آنسو مبارک آپ کے ریشے پر آتے اور آپ ان آنسوؤں کو پوچھتے اور جھٹکتے تو جس کسی پر وہ آنسو جا گرتے اس شخص کے اور خود بندے خدا کے درمیان تمام پردے چاک ہو جاتے اللہ کے اور اس کے درمیان بندے پردے چاک ہو جاتے اور اسے اللہ کا دیدار مشرف اللہ کے دیدار سے وہ مشرف ہوتا بیان کا یہ اثر تھا آپ نے بارہا سنا ہے کہ مہدی موعود علیہ السلام کے بیان کا یہ اثر تھا کہ صحابہ سنتے عصر اور مغرب کے درمیان مغرب کی نماز کے بعد ان کا یہ عالم ہوتا کہ حجروں کو جاتے ہوئے صحابہ گر جاتے کوئی ہے کہ انہیں روندتا ہوا جاتا اور کوئی ہے کہ روندا جاتا تو نہ روندنے والے کو خبر ہے اور نہ روندے جانے والے کو خبر ہے یہ مہدی موعود علیہ السلام کے بیان کی تاثیر ہے کیونکہ اللہ کی مراد بیان ہو رہی مطلب جو اللہ چاہ رہا ہے الحمدللہ رب العالمین ہم سمجھ رہے ہیں تمام تعریف اللہ کے لیے جو رب العالمین ہے تو اللہ کے پاس جو الحمدللہ رب العالمین ہے اللہ کے پاس جو الحمدللہ رب العالمین ہے اس کو مہدی موعود علیہ السلام نے بیان کیا کہ اللہ کے پاس جو اس کی مراد ہے اب دیکھیے یہ زبور کا بیان جب حضرت داؤد علیہ السلام جب زبور پڑھتے تھے تو اللہ کی کافی مخلوق جمع ہوتی تھی انسان جنات چرند پرند یہ جمع ہوتے تھے اور ان کے بیان سے کافی ہزار انتقال کر جاتے تھے رسول اللہ کے بعد بھی کئی اولیاء اللہ کے واقعات میں ملتا ہے حضرت عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اور دوسرے اولیاء اللہ جب بیان کرتے قرآن کا تو اس بیان میں کئی بندگان خدا انتقال کر جاتے تھے اب یہاں پہ سب سے اونچے لیول کا بیان ہو رہا ہے اور پھر بھی یہ مہدی موعود علیہ السلام کی نظر کا صدقہ ہے کہ اسلام نے اپنے صحابہ کو وہ قابل بنایا کہ اللہ کے ڈائریکٹ کلام کو سن رہے ہیں بیان کو اس کے خلیفۃ اللہ کی زبان سے اور اس کے باوجود بھی جذب کر رہے ہیں بہت سے بہت بے ہوش ہو رہے ہیں انتقال نہیں کر جا رہے ہیں یہ مہدی موعود علیہ السلام کے نظر کرم کا صدقہ ہے کہ صحابہ سن بھی رہے ہیں اور اس سے محظوظ بھی ہو رہے ہیں اور اللہ کے دیدار سے مشرف بھی ہو رہے ہیں یہ ظرف ہے دیکھیجیے اگر کسی چیز پہ جو ہے ایک بہت بڑی چیز ڈال دی جائے گی تو وہ پھٹ جائے گا وہ پیالہ
अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमा रहे कि लौ अंजलना हाज़ल कुरान अला जबलिल लरायतहु खाशियम मुतसद्दियम मिन खशियतिल्लाह, यानी अगर हम इस कुरान को किसी पहाड़ पर डाल देते तो अल्लाह की खशियत की वजह से पारा पारा हो जाता। तो अल्लाह ताला का एक कलाम जब मेहदी मौऊद अलैहि सलाम ने बयान किया तो यहाँ पे बंदगाने खुदा ने उसे बर्दाश्त किया और उनका जो वजूद है, जो मैपन है, उसके पारा पारे हो गए, उसके परखच्चे उड़ गए खुद ही की, और अल्लाह के दीदार से मुशर्रफ हो रहे थे, और यहाँ पे इंतकाल भी नहीं हो रहा है। ये मेहदी मौऊद अलैहि सलाम के सहाबा का खासा है। मैं इस्लाम के सहाबा का देखिए वो ज़र्फ था, वो पैमाना था, वो जो बयान सुन रहे थे उन्हीं का खासा था। उस साहब जो डायरेक्ट इमाम मेहदी मौऊद अलैहि सलाम की नज़र करम के सामने बैठकर बयान सुन रहे थे वो उनका शर्फ था। मैं इस्लाम का बयान तो बयान, मैं इस्लाम के बाद ताबईन सहाबा ताबईन तबी ताबईन का दौर, आपके नवासे बंदगी में सैयद महमूद सैयद की खातिम रशीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दायरे में फ़ुकराए कराम की तीन मुख्तलिफ जमातें थी, उनके लेवल से तीन मुख्तलिफ फ़ुकराए कराम की। आम फ़ुकराए कराम थे जो जिनको भूख लग गई तो अल्लाह ताला जो भी तैयब हलाल रिज़्क पहुँचाता वो खाते तो उनकी जो है भूख उससे फरामोश हो जाती, और बाज़ फ़ुकराए कराम थे जो अपने मुर्शिद आला का चेहरा देखते तो उनकी भूख मिट जाती थी और वो सैर शिकम हो जाते थे, मतलब उनका जो है पेट भर जाता था। और बाज़ फ़ुकराए कराम वो थे जिनको भूख लगती तो जब मुर्शिद का बयान सुनते तो सैर याब हो जाते थे, पेट भर जाता था उनका, उनको जो है उनकी भूख ख़त्म हो जाती थी उनकी। ये बात के दौर का बयान कुरान का ये असर रहा। तो इमामना मेहदी मौऊद अलैहि सलाम का बयान, मेहदी मौऊद अलैहि सलाम औरतों में भी जुमे के रोज़ बाद नमाज ज़ुहर पर्दा बांध कर बयान करते थे। तो रिवायतों में ये भी आया कि जब मेहदी मौऊद अलैहि सलाम का गुजर सफ़ों में से होता तो अंगरखा इमामना मेहदी मौऊद अलैहि सलाम का अगर किसी को लग जाता तो वो भी मदहोश हो जाता, उसके ऊपर भी एक इस्तग़राह का आलम तारी हो जाता। इमामना मेहदी मौऊद अलैहि सलाम के बयान, मेहदी मौऊद अलैहि सलाम का जो दरस ला इलाह का इश्क है, जो इश्क खुदा का जो मैं इस्लाम ने जो दर्ज दिया, उस ताल्लुक से सखीर के उस्ताद मोहतरम हज़रत अतरुल्लाही साहब मैं इस्लाम की जो सीरत मुबारक उन्होंने लिखी है मंजूम असार इश्क, उसमें लिखते हैं कि दुनिया की ज़िंदगी का था बस यही मुद्दुआ, जा नज़र कर दे राह खुदा में बसद रज़ा, हर हर नफस हो जिक्र खुदा वंद किबरिया, चश्म ख्याल में भी ना हो कोई दूसरा, अपने वजूद का भी ना बाकी हो कुछ निशान, छाया रहे वजूद खुदा वंद दो जहां, मकसद था कैफ इश्क रहे जीस्त का शार, बे इख्तियार खुद हूँ उसी को दे इख्तियार, हाथों में उसके सौंप दे अपनी जुमा में कार, बाकी वजूद का भी ना असर में रहे खुमार, इस शहर दिल में इश्क की ऐसी हवा चले, अपनी नफी से उसी की बका का पता चले, सौदा उसी के इश्क का हर एक सर में हो, जलवा उसी का दीदे गुले रंग तर में हो, दर्द उसके हिजर का दिल वो जाँव जिगर में हो, गोया वजूद उसी का वजूद बशर में हो, हस्ती के इस सुराब का उड़ जाए सब गुबार, टूटे शराब जीस्त का दीदार से खुमार। इमामना मेहदी मौऊद अलैहि सलाम के बयान कुरान के सदक़े में, मेहदी मौऊद अलैहि सलाम के दरस इश्क के सदक़े में सहाबा इकराम चश्मे सर से अल्लाह के दीदार से मुशर्रफ हो रहे थे, अम्बिया इकराम की बशारात के, अम्बिया इकराम के जो मुकामात के बशारात से सरफराज हो रहे थे। मैं इस्लाम के सहाबा अपनी रिवायतें सुनी हैं। मेहदी मौऊद अलैहि सलाम कीजिए इश्का न जाने उस आलम में बयान कैसा रहता था होगा, सहाबा के ऊपर क्या हाल तारीफ रहता होगा, अब इंशाल्लाह आगे भी सुनेंगे। फराह मुबारक का वाक़ा है कि इमामना मेहदी मौऊद अलैहि सलाम जब इश्का ख़ुद में इस्लाम बयान कर रहे थे इश्का, तो मुल्ला दुर्वेश खुरासानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से बर्दाश्त नहीं हो सका, तो उन्होंने इमामना मेहदी मौऊद अलैहि सलाम के सामने फरमाया कि मीरान जी आप इश्का बयान करते हो, इश्क कहाँ से लाइए, कहते हुए अपना आपने गिरेबान चाक कर लिया, छीर लिया कि मीरान जी आप इश्का बयान करते हो, इश्क कहाँ से लाइए, कहते हुए आपने अपना गिरेबान चाक कर लिया, यानी गिरेबान आपने फाड़ लिया, अपना कुर्ता फाड़ लिया। तो मेहदी मौऊद अलैहि सलाम ने फरमाया कि बंदा इश्क कसबी की बात करता है, इश्क वहबी की नहीं, यानी इश्क जो कसब से, जो मेहनत से, जो मशक्क़त से हासिल होता है, इश्क वहबी मतलब बग़ैर मेहनत और मशक्क़त का, वो खुदा ताला की अता है जो सिर्फ पैगंबरों को आता होता है। इस्लाम ने फरमाया इश्क वहबी जो बग़ैर मेहनत की, जो मादरजात मतलब अल्लाह जैसा पैदा हुए माँ के पेट से अल्लाह के आशिक़ होते हैं वो सिर्फ पैगंबर होते हैं, तुम्हें कसब करना होगा यानी मेहनत करना होगा, अल्लाह अल्लाह कहना होगा तो अल्लाह का इश्क हासिल होगा, यानी जितना अल्लाह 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 कहते जाओगे आप जो उसी के रंग में डूबते जाओगे। तो इमामना मेहदी मौऊद अलैहि सलाम की ये तालीम का असर था कि सहाबा इकराम सरापा वो अल्लाह की मोहब्बत, सरापा अल्लाह का इश्क, चलता फिरता अल्लाह का इश्क देखना है तो मेहदी मौऊद अलैहि सलाम की सहाबा की वो जमात थी। इमामना मेहदी मौऊद अलैहि सलाम की सीरत मुबारक में पिछली नशिस्त तक आपने सुना मेहदी मौऊद अलैहि सलाम का
ठट्टा में ख़याम जो सिंध का जो एक उस वक्त की हुकूमत थी जो आजकल पाकिस्तान का इलाका है उसका कैपिटल था। ठट्टा में काफ़ी इमामाना मेहदी मौऊद अलैहि सलाम की बादशाह की तरफ से काफ़ी सख्त मुखालिफत रही है, अगरचे के कई उलमा इकराम ने मेहदी मौऊद अलैहि सलाम की यहाँ पर तस्दीक की है। खुद बादशाह जामे नंदा के मुर्शिद हज़रत शेख सदरुद्दीन सिंधी रज़ी अल्लाह तआला ने मेहदी मौऊद अलैहि सलाम की तस्दीक की। वहाँ के काज़ी अल क़ज़ात हज़रत काज़ी खादन रज़ी अल्लाह तआला ने इमामाना मेहदी मौऊद अलैहि सलाम की तस्दीक की। वो कौल नहीं भूलना चाहिए जो इमामाना इस्लाम ने हज़रत काज़ी खादन से पूछा था कि काज़ी आपने पूछा हज़रत काज़ी खादन से कि काज़ी ये मुल्क किसका है, तो कहा कि जाम का। फिर इमामाना मेहदी इस्लाम ने फरमाया नहीं, इस्लाम ने पहले पूछा कि काज़ी तुम कहाँ के काज़ी हो, तो कहा कि सिंध का। फिर पूछा कि सिंध किसका है, तो कहा जाम का। फिर पूछा कि जाम किसका है, तो कहा खुदा का। फिर पूछा कि खुदा किसका है, तब हज़रत काज़ी खादन ने फरमाया कि मीरा जी यहाँ तक बंदे का इल्म था, अब ख़त्म हो चुका, अब जो खुनकार फरमाएंगे वही है, खुदा किसका मैं कहता हूँ। तो इस्लाम ने फरमाया कि काज़ी खुदा उसी का है जो खुदा को हासिल करे, खुदा उसी का है। हम सब अल्लाह के हैं लेकिन अल्लाह किसका है, जो अल्लाह को हासिल किया वही अल्लाह का है, जिसको पियो चाहे सो ही को स्वागन कह रहे, मोहब्बत सब करेंगे उसके बाद जब अल्लाह पलटा के मोहब्बत करेगा तो समझो वही शख्स कामयाब हुआ। इमामाना मेहदी मौऊद अलैहि सलाम जब सिंध से रवाना हुए हैं, यहाँ पे आपकी सख्त मुखालिफत रही बादशाह की तरफ से, इस्लाम के निकले जब तक भी जो है सख्ती से इस बादशाह ने मुखालिफत की है। इमामाना मेहदी इस्लाम जब यहाँ से निकले हैं तो आपने फरमाया है कि सिंधी नापसंदी, यानी सिंध के रहने वाले नापसंदीदा हैं, पसंद नहीं है। इमामाना मेहदी मौऊद अलैहि सलाम को अल्लाह का हुक्म हुआ था कि खुरासान की तरफ जाओ, वहाँ पर बड़े बड़े उलमा इकराम हैं, इस्लाम को अल्लाह का हुक्म हुआ था कि वहाँ पे उन उलमाओं से जो उस वक्त बड़े बड़े उलमा हैं जिनका इल्म समंदरों के मानंद है, उन उलमाओं से तुम्हारे इल्म की दाद दिलाऊंगा। अल्लाह का हुक्म हुआ इस्लाम को कि उन उलमाओं से तुम्हारे इल्म की दाद दिलाऊंगा। इमामाना मेहदी मौऊद अलैहि सलाम का शहर ठट्टा में एक नकल इंसाफनामे में आई थी, वो हमारा एक अकीदा भी है, पिछली नशिस्त में छूट चुका था, वो आपके सामने पढ़ देता हूँ। अहम अपने पास का जो है उसूल है, ठट्टा ही का क़याम है हमारे पास, उसके बाद आगे बढ़ते हैं सीरत मुबारका में। जब इस्लाम शहर ठट्टा में थे तो नेज़ दखल है कि जिस रोज़ शहर ठट्टा में मुखालिफत वकूअ में आई, काफ़ी सख्ती से मुखालिफत हो रही थी इस्लाम की, तकरीबन 1.5 साल में इस्लाम का यहाँ पे क़याम रहा, यहाँ तक कि सफाराई की नौबत पहुँच चुकी, जंग की तक जो है नौबत पहुँची है। उसी दिन यारान मेहदी अलैहिस्सलाम में से बाज ने मेहदी अलैहिस्सलाम के हुजूर में अर्ज किया कि आज हम शहर में गए थे और नमाज फ़र्ज इमाम मुखालिफ मेहदी के साथ अदा की, तो हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नमाज फिर लौटा कर पढ़ो। उसके बाद यारों ने अर्ज़ किया कि अगर एक दो शख्स चले जाएँ तो क्या करें, फरमाया कि जमात के साथ जाओ और अपनी जमात के साथ नमाज पढ़ो। यहाँ पे ठटा ही में इम इस्लाम की नकल मुबारक मिलती है जहाँ पे साहबा गए हैं और गैरों के पीछे नमाज अदा की, तो इस्लाम ने साफ फरमा दिया कि नमाज लौटा कर पढ़ो। इस्लाम का ये हुक्म है कि मुनकिरान मेहदी के पीछे नमाज जायज़ नहीं, अगर पढ़ लियो तो ये उस वक्त पढ़ लियो है जहाँ पे अब इस्लाम का दावा हुआ है। अब आपको मालूम नहीं है कि आया इमाम कबूल किया है या नहीं है, उस वक्त इस्लाम ने फरमाया कि अगर पढ़ लिए हो और मालूम हो जाए कि इमाम मुनकिर है तो लौटा कर पढ़ो, वरना तो आपको पढ़ने की इजाज़त ही नहीं है। सीधी सीधी बात है, ये याद रखिए, आप पढ़ लेंगे फिर लौटाएंगे ये हुक्म है ही नहीं। मैं इस्लाम ने फरमाया कि बदुमाल मुनकरान मेहदी नमाज मत गुजारे, मुनकरान मेहदी की पेशा नमाज मत पढ़ो, अगर पढ़ लिए हो तो लौटा कर पढ़ो। मतलब तुम्हें मालूम नहीं था कि आया ये मुकबिल है या मुनकिर है, मतलब जिसने इस्लाम को कबूल किया है मुसद्दिक है या मुनकिर है। उस वक्त जो है इस्लाम का दावा हुआ है, कईयों ने कबूल किया है, कईयों ने इनकार किया है, कई साकित हैं खामोश हैं, ना कबूल किए हैं ना इनकार किए हैं। तो मालूम अगर है आपको, अब आज जो है आपको क्लियर है, आज आपको क्लियर है मेहतविया मस्जिद है और गैर मेहतवियों की मस्जिद है। जाहिर है गैर मेहतवियों की मस्जिद में इमाम बाहर वाला ही होगा, मुखालिफ होगा, तो हरगिज़ उस शख्स के पीछे नमाज जायज़ नहीं है। इसी ताल्लुक से चंद रिवायतें पढ़ देता हूँ कि हमारे पास सहाबा इकराम में ये हुआ भी है कि जब अगर कोई बाहर वाला आया है दायरे में, बंदगी मीरा सैयद महमूद सानी मेहदी रज़ा के दायरे में का वाक़ा है, बंदगी में सैयद शेख खुदमीर सिद्दीक विलायत के दायरे का वाक़ा है, बहुत बड़ा आलिम इन दोनों के दायरे में आया था और जब वक्त नमाज आया तो वो खुद इमामत के वास्ते आगे बढ़ा, तो उसका हाथ पकड़कर पीछे कर दिया गया ये कहते हुए कि तुम उनकी रे मेहदी है, तेरे पीछे नमाज जायज़ नहीं। या इस बात को याद रखिए। एक अहम नुक्ता पढ़ते हुए आगे बढ़ते हैं कि नकल है कि मौज़े भद्रेवाली में
असर के वक्त बढ़ के झाड़ के नीचे सब मुहाजिरान मेहदी हाजिर थे। बच्चों को सबको अकीदा मालूम होने कैसे पढ़ रहा हूँ। मसलन ये इजमा हुआ है मसलन के बाद, मसलन मियाँ सैयद खुनमीर और मियाँ नेमत और मियाँ दिलावर रजी अल्लाह मियाँ अबू बकर और मियाँ सैयद सलामुल्लाह, बल्कि कुल मुहाजिरीन मौजूद थे, जो उस वक्त मुहाजिरीन जिंदा है वो मौजूद थे, महजरा हुआ है। और गुफ्तगू ये थी कि अगर यानी मेहदवियों में से कोई शख्स मुनकिरान मेहदी के पीछे नमाज पढ़े तो हम उसको खारजी कहते हैं। तो इसी के ऊपर महजरा हुआ है कि अगर कोई मुनकिरान मेहदी के पीछे नमाज पढ़े मेहदवी, तो सहाबा इकराम ने उसको खारिजी कहा है। बल्कि आप अगर कोई मुनकिर मेहदी नमाज के वास्ते आगे बढ़ाए तो उसका हाथ पकड़कर पीछे खींचा गया है, ये कहते हुए कि तेरे पीछे नमाज जायज़ नहीं क्योंकि तू मुनकिर मेहदी है। यहाँ तक कि क्योंकि इस्लाम ने देखिए साफ फरमाया है कि बंदे की ज़ात का इनकार करने वाला काफिर है, बंदे पर जो ईमान लाया उसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान लाया और अल्लाह की ज़ात के ऊपर ईमान लाया। जिसने बंदे का इनकार किया उसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार किया और उसने अल्लाह का इनकार किया। जिसने बंदे का इनकार किया, बंदे की महदियत का इनकार किया, उसने तमाम किताबों का इनकार किया और कुरान मजीद का इनकार किया। बंदे का जिसने इनकार किया उसने तमाम अंबियाओं का इनकार किया और मोहम्मद रसूलुल्लाह का इनकार किया। बंदे का जिसने इनकार किया उसने खुदा का इनकार किया। इसीलिए ये भी है कि मुखालिफ के पीछे नमाज पढ़ना तो दूर की बात है, हमारे पास एक बाब बाकायदा इंसाफ में माना गया है कि इस बयान में कि मुखालिफों और मुल्लाओं के घरों और उनकी मस्जिदों को उनका वाज सुनने के लिए जाने से मेहदी अलैहिस्सलाम ने मना फरमाया है। उनका वाज भी सुनना नहीं है, उनकी मस्जिदों को भी जाना नहीं है, उनके घरों को भी जाना नहीं है। आजकल सोशल मीडिया बड़ा आम खास हो चुका है, टीवी पे व्हाट्सएप पे हम आए गए किसी का भी जो है बयान सुन लेते हैं। क्योंकि आप सबसे पहले जहन में रखें कि आप मुनकिर को सुन रहे हैं, अब वो अपने मसलक के हिसाब से जो बोलेगा अपने मसलक के हिसाब से बोलेगा। हर एक के पास किताब ही है, कुरान मजीद है और हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, लेकिन वो अपने मसलक अपने अकीदे के हिसाब से ही बोलेगा। ये सहाबा इस्लाम का जो है इसके ऊपर इजमा रहा है कि हमारे पास मुनकिरान मेहदी के पीछे नमाज जायज़ नहीं है और मुनकिर मेहदी के घर को जाना, मुनकिर मेहदी की मस्जिद को जाना, उनका वाज सुनने से भी मना किया गया है। यहाँ तक कि उनसे इल्म पढ़ना भी मना किया गया है। इस बाब में बाकायदा चौथा बाब इंसाफनामे में जहाँ पे साफ साफ ये रिवायत लाई है कि मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम और आपके सहाबा की इस बात में खुशी नहीं थी कि किसी मुनकिर मेहदी के घर को जाए या उनसे इल्म हासिल करें। इस बात को आप याद रखिए, आजकल बड़ा आसानी से आप देखते हैं कि मुनकिरान मेहदी के पास जाते हैं, इल्म हासिल करते हैं, तबलीग के वास्ते आप उन तक पहुंच सकते हैं। मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम का नाम पहुंचाने के वास्ते, बहस के वास्ते, मुबाहसे के वास्ते आप उन तक पहुंच सकते हैं, वरना आपको साफ साफ जो है उनका वाज सुनने से मना किया गया है और उनसे इल्म हासिल करने से भी मना किया गया है। सीरत इमामना मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम में इमामना मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम जब शहर ठटा से जब अल्लाह का हुक्म हुआ तो आप वहाँ से आगे बढ़े। अगरचे कि जो है अब बादशाह की तरफ से कई वक्त हुक्म हो रहा था यहाँ से निकल जाने की आवाज़ से, लेकिन इस्लाम ने साफ ये कह दिया था कि तुम्हें तुम्हारे बादशाह का हुक्म हो चुका है, बंदे को अपने बादशाह का हुक्म नहीं हुआ है। जब अल्लाह का हुक्म हुआ तब इमामना मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम आप शहर टटा से मतलब सिंध से इमामना मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम फराह मुबारक खुरासान की तरफ आप आगे बढ़ते। खुरासान बड़ा अहम है, यहीं पर इमामना मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम का विसाल होने वाला है। यहाँ पर दो शहर में इस्लाम का क़याम रहा है, पहला खंदार में, उसके बाद दूसरा और आखिरी मुकाम फराह में। देखिए खुरासान की खसूसियात में बंदगी मियाँ सैयद बुरहानुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह साहिब शहादुल विलायत है, उसके मुसन्निफ़ हैं, उन्होंने खुरासान की खसूसियत में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस लाई है, वो आपके सामने पढ़ रहा हूँ, बड़ी अहम हदीस है। रसूल ने इसके हक़ में फरमाया है, लिखते हैं कि हदीस मुबारक है, जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया तो सब चीज़ें दस दस पैदा की, रहमत दस हिस्सों में अल्लाह ने पैदा की, नौ हिस्से अरब को मिले, एक हिस्सा दूसरों को। सखावत दस हिस्सों में पैदा हुई, नौ हिस्से अरब को मिले, एक हिस्सा दूसरों को। अल्लाह ने मुरव्वत को दस हिस्सों में पैदा किया, नौ हिस्से खुरासान को मिले और एक हिस्सा दूसरों को। अल्लाह ने अकल को दस हिस्सों में पैदा किया, नौ हिस्से मर्दों को मिले, एक हिस्सा दूसरों को। अल्लाह ने शर्म को दस हिस्सों में पैदा किया, नौ हिस्से औरतों को मिले, एक हिस्सा दूसरों को। अल्लाह ने हसद को दस हिस्सों में पैदा किया, नौ हिस्से उलमा को मिले, एक दूसरे को। अल्लाह ने बीमारी को दस हिस्सों में पैदा किया, नेक नौ हिस्से नेक मर्दों को मिले, एक हिस्सा दूसरों को। अल्लाह ने बरकत को दस हिस्सों में पैदा किया, नौ हिस्से बकरियों को मिले, एक हिस्सा दूसरों को। अल्लाह ने ऐश को
पैदा किया, 9 हिस्से कुफार को मिले, 1 हिस्सा दूसरों को। अल्लाह ने खूबसूरती पैदा की, 9 हिस्से रोम के इलाके को मिले, 1 हिस्सा दूसरों को। अल्लाह ने हिकमत को 10 हिस्सों में पैदा किया, 9 हिस्से हिंद को मिले, 1 हिस्सा दूसरों को। अल्लाह ने इल्म को पैदा किया, 9 हिस्से खुरासान को मिले, 1 हिस्सा दूसरों को। बस मालूम करे मुसद्दिक, हसत मुसन्निफ लिख रहे हैं कि मालूम करे मुसद्दिक, इल्म व मुरव्वत जो दो सिफात हमीदा और दीन हक में पसंदीदा हैं, मुल्क खुरासान के हक में मजकूर हुए हैं। दो जो पसंदीदा ख़ास चीज़ें हैं, एक मुरव्वत मतलब दूसरे का लिहाज, पास, अदब, अखलाक, इंसानियत पूरी मुरव्वत में आती, ये और इल्म, दो हिस्से अल्लाह ने खुरासानियों को दिए हैं, खुरासान के रहने वालों को दिए हैं। वहाँ पर इमाम महदी मौऊद अलैहिस्सलाम अब जा रहे हैं, जब यहाँ से सिंध से निकलकर इमाम महदी मौऊद अलैहिस्सलाम जब ये रास्ता तय किए हैं, खुरासान का बड़ा कठिन रास्ता था, इसके ताल्लुक से बंदगी में सिदना शायख अमीर सिद्दीक़ विलायत रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपनी रिवायत सुनी भी है कि किसी ने बंदगी में सिदना शायख अमीर सिद्दीक़ विलायत उनके सामने अर्ज़ किया, जो बाद में आए थे लोग, कि काश हम महदी मौऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में ज़िंदा होते, ताकि महदी मौऊद अलैहिस्सलाम की सोबत से फैज़याब होती। तब बंदगी में सिदना शायख अमीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि वो सहाबा ही का हक था, सहाबा महदी ही का हक था जो महदी इस्लाम के ज़माने में थे, अगर तुम होते तो काफिर या मुनाफिक हो जाते। क्योंकि बंदगी में आगे फरमाते हैं कि महदी इस्लाम के ज़माने में तीन चीज़ें ऐसी थी जो सिर्फ सहाबा या महदी का हक था जो बर्दाश्त कर सकते थे, एक सफ़र, दूसरा फ़खर और तीसरा जजर। यानी एक सफ़र, मुसलसिल महदी मौऊद अलैहिस्सलाम सफ़र में रहे, अगर कहीं पर रुके हैं तो 18 महीने वहाँ पर क़याम रहा है, परमानेंट कहीं पर टिकना नहीं है। और बाज़ जगह तो जो है इस्लाम रुके हैं, नमाज अदा की है, बाज़ उखरा इकराम कुछ पका रहे हैं कर रहे हैं, और फिर अल्लाह का हुक्म हो जाता है तो कच्ची पकी रोटियां लिए निकल जाना इन लोगों को। तो इमामाना महदी मौऊद अलैहिस्सलाम का ये सफ़र मुसलसिल था जो सहाबा इकराम ही का वो खासा था जिन्होंने वो बर्दाश्त किया है। और दूसरा फ़ख्र, फ़ख्र व फाका आपने सुना, फाके के फाके की वजह से इंतकाल कर जा रहे हैं सहाबा इकराम, कई कई सहाबा इकराम जो है एक एक दिन में 80-80 सहाबा इकराम इंतकाल किए हैं फ़ख्र व फाके की वजह से। तो इस्लाम के सहाबा ही का हक था। फिर दूसरा जजर, यानी महदी मौऊद अलैहिस्सलाम की जो सख्ती थी सहाबा इकराम के ऊपर, बंदगी में रज़ी फरमाते हैं कि मैं इस्लाम वो सहाबा का हक है जो उसको तीनों चीज़ों को बर्दाश्त कर रहे हैं। इस्लाम पूछते अपने सहाबा को, कहते कि अपनी दुनिया तो खुदा के वास्ते बर्बाद करके आ गए, अब बताओ कि आया तुमने क्या हासिल किया, दुनिया तो आप तरक्की दुनिया करके आए, आप बहुत अच्छे पोजीशन पे थे, अच्छा कमाते थे, करते थे, ऐसे जी रहे थे, उसे तो बर्बाद करके आ गए, अब यहाँ पे क्या हासिल किया, ना मिला खुदा ना मिसाले सनम, इस तरह का हाल नहीं होना, ना उन्हें मिला ना इन्हें मिली दुनिया। तो इस्लाम ने सहाबा को पूछते थे कि आओ बताओ कि तुमने क्या हासिल किया। एक से ज्यादा वक्त पे अगर कुछ आ जाता तो इमाम नबी इस्लाम फरमाते कि भाइयों आगा हो जाओ, खुदा ताला तुम्हारी फिरौन जैसी परवरिश कर रहा है। तो इस्लाम अपने सहाबा को इस तरह डराते, तो ये जजर, ये फ़ख्र, ये सफ़र, ये महदी मौऊद अलैहिस्सलाम के सहाबा का हक था जो बर्दाश्त किए हैं। वरना देखिए हर किसी की आरजू थी, हमारी आपकी सबकी जो है आरजू रहती कि काश हम महदी मौऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में होते, एक मोमिन की ख्वाहिश रहती। लेकिन अब देखिए जो इंसान है वो जो नेचर का अल्लाह के इल्म में मैं ऐसा होना हूँ, मतलब मेरा सब्र, मेरी फ़िक्र, मेरी तलब जो भी है, ये जो फिक्स्ड है अल्लाह के इल्म में वो फिक्स्ड है वो। अब यही शख्स यहाँ पे पैदा हुआ है और इसी को उठा के अगर मैं इस्लाम के ज़माने में लाया जाए तो यही बर्दाश्त वाला रहेगा, यही सब्र वाला, इतने ही शौक वाला। ये जब मैं इस्लाम के ज़माने में होगा तो बंदगी में फरमा रहे हैं कि तुम जो है काफिर और मुनाफिक अपने साथ वालों को कह रहे हैं बंदगी में। तो अल्लाह ने बल्कि हमारे को दूर पैदा करके एहसान किया कि दूर पैदा किया और ईमान के साथ रखा और ईमान के साथ जो है ले जाएगा उसके फजल से, उस करम से। तो ये अल्लाह का एहसान है, दूर पैदा करके अल्लाह ने एहसान किया है इस्लाम, वरना इस्लाम के ज़माने में होते तो बंदगी में फरमा रहे हैं तुम जो है मुनाफिक और काफिर होते अपने लोगों करें, हम तो 550 साल वाले लोग हैं, हमारी कितनी बुरी हालत है। तो महदी मौऊद अलैहिस्सलाम के सहाबा का ये खासा था जो इस बात को बर्दाश्त किए हैं और इस्लाम के जो है साथ साथ रहे हैं। आपने सुने ख़ासतौर पर खुरासान का जो सफ़र था, इतना कठिन सफ़र था। इस सफ़र की खसूसियात में बंदगी मियां यूसुफ मुहाजिर मेहदी रज़ी अल्लाह अन्हु का वाक़िया बड़ी अहमियत के साथ जिक्र किया जाता है। तकरीबन तमाम सहाबा का इसी तरह का हाल था कि बंदगी मियां यूसुफ मुहाजिर मेहदी रज़ी अल्लाह अन्हु का हाल ये था कि उनके जिस्म पर कपड़ा मौजूद नहीं था, सिर्फ एक तैबन बांधे हुए थे और सर पर पगड़ी बांधने के लिए कपड़ा नहीं था, तो आपने रस्सी बांध ली थी और
ना आप जो है नंगे पैर चल रहे थे, चलते चलते पैर में आबले पड़ चुके थे, कई आबले फूट भी चुके थे और सफर जारी है। फखर फाखे का ये आलम है कि आपका पेट पत्ते खाते खाते फूल चुका है, बल्कि मौरवी शरीफ और या गालिबन शोहदुल्लैत में रिवायत मौजूद है कि इमामना मेहदी मौद के साहबा का एक खासा था कि जाते जाते मतलब अगर भूख लगती तो पत्ते खाना होता तो जिस झाड़ पे हाथ जाता, करीब में जो झाड़ होता वही पत्ते लेते और खा लेते, पसंदीदा पत्ते की तरफ भी नहीं जाते थे, हाथ जहाँ पे गया उस पत्ते को ले लेते और खा लेते थे। तो इस वजह से उनका पेट फूल चुका था और जिस्म पर उनके उनके हड्डियों पर उनका जिस्म मानिंदे कपड़े के पहने हुए थे, इतना जो है उनका जो है जिस्म सारा जो है गोश्त गल चुका था। अल महदिल मौत में भी लिखा हुआ है कि यही सफ़र में इतनी तकालीफ के साथ जब आप ये सफ़र तय कर रहे थे, चलते चलते बंदगी में यूसुफ मुहाजिर महदी उनको एक और एक ज़ख्म ये मिला कि आपके पैर के नीचे एक बहुत बड़ा कांटा जो पैर के तलवे को चुबा है पैर के बाहर से निकला। तब आपने अपने माथे को पकड़ कर सर पर हाथ रख के आप वहाँ पर बैठ गए। आपके रुकने से काफिला भी रुका, महदी मौद इस्लाम को इत्तला हुई। महदी मौद अलैहिस्सलाम अपने सहाबी के पास आए, तब बंदगी में यूसुफ मुहाजिर महदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ किया कि मीरा जी, मैंने अहादीस में पढ़ा है कि महदी के सहाबा पर एक सख्त वक्त आएगा जिसकी नज़ीर पिछले ज़माने में कभी नहीं होगी, मतलब उसकी नज़ीर उसका एग्जाम्पल कहीं पर ना होगा। मीरा जी बताइए कि वो ज़माना हम पर कब आएगा, हम तो आपके सहाबा हैं। तो इस्लाम ने फरमाया कि भाई यूसुफ, ये वही ज़माना है, तुम्हारी आली हिम्मत और अल्लाह के दीदार की लज्जत तुम्हें जो है इस बात को महसूस करने नहीं देती। तो महदी इस्लाम ने उसके बाद आपको जो दुआ दी है ये फ़कीर ने अपने बड़ों से सुना है कि बंदगी में यूसुफ मुहाजिर महदी का ये हाल था कि हर कदम पर नई तजल्ली लाई होती थी अल्लाह के दीदार में, आप मुस्तकर रहते थे। उसके इस्लाम ने दुआ दी कि ता दमे अजल, जब तक इंतकाल के वक्त तक तुम पर अल्लाह का दीदार, अल्लाह के दीदार में मुस्तकर रहोगे, मतलब हमेशा जज्बे हक में रहो। तो इसी तरह तकरीबन तमाम सहाबा का ये आलम था। बंदगी में यूसुफ मुहाजिर महदी का हाल तो जो है बतौर एग्जाम्पल के किताबों में आ चुका है, तकरीबन तमाम सहाबा का इसी तरह का आलम था। इमामाना महदी मौसलाम इसी सफ़र के दौरान जब इस्लाम फ़ख्र फाखे का आलम है, मैं इस्लाम चलते चलते एक टीले पर पहुँचे, तो बिल्कुल पहाड़ की तरह होता है थोड़ा सा ऊंचाई के लेवल पे, पलट कर मैं इस्लाम ने अपने सहाबा की जमात को देखा तो एक यहाँ पे मैं इस्लाम के ऊपर एक अजीब कैफियत तारी हो गई। इस्लाम ने जब अपने सहाबा को देखा उस ताल्लुक से जो किताब में लिखा है वो आपके सामने पढ़ रहा हूँ, बड़े अहम यहाँ पे अल्फाज हैं। इमाम इस्लाम ने जब अपने सहाबा को देखा कि कोई है कि अपने गोदरी को, अपनी पोटली को, कपड़ों की पोटली को लिया हुआ अपने जो है पीठ पे डाला हुआ है, कोई अपने बच्चों को जो है कंधे पे उठाया हुआ है, कोई अपनी बूढ़ी माँ को जो है अपने कंधे पे उठाया हुआ है, कोई अपने जवानों को लिया हुआ दौड़ा दौड़ा में इस्लाम के पास चढ़ा रहा है। फ़ख्र फाखा है लेकिन हर एक को एक जाज़बाना क़ुव्वत है जो तमाम को जो है खींच ली जा रही है, कुछ भी खाने को नहीं मिल रहा इनको लेकिन एक जाज़बाना क़ुव्वत है, अब परवाने हैं बस मैं इस्लाम कहाँ ही देखते। आपने सुना बंदगी में निज़ाम, बंदगी शाह निज़ाम रज़ियल्लाहु जो है अपनी बच्ची को झाड़ पे झोली में लटकाए थे और बस मैं इस्लाम का हुक्म वो आगे बढ़ने का, तो आप आगे निकल गए यहाँ तक कि मैं इस्लाम ने तेला दी तुम्हारा साथी कहाँ पे। तो इसी तरह तमाम सहाबा को बस नज़र महदी मौसलाम पर रहती थी, तो वो नज़र थी जो या एक मकनातीस है जो खींचे ले जा रहे, मैगनेट को जो लोग खींचता है वो जो है खींचे हुए जो है मैं इस्लाम को जो है तमाम सहाबा जो है बस चले जा रहे हैं इस्लाम के साथ साथ। तो मैं इस्लाम जब एक टीले पे पहुंचे और जब इस जमात की तरफ देखा, इनकी गुर्बत, इनकी इस हालत को देखा, तब मेरी मौत अलैहिस्सलाम ने खुदा ताला से ये पूछा आप दीदा होकर, मैं इस्लाम की आंखों में आंसू आ गए। मैं इस्लाम ने अल्लाह ताला से अर्ज़ किया कि इलाही तू हाजिर व नाजिर है, खुदा देखिए आज भी हाजिर और नाजिर है, इलाही तू हाजिर व नाजिर है, मेरे और उनके हाल से खूब वाकिफ है, ये क्यों इस तरह मेरे पीछे चले आ रहे हैं, मैंने उनसे क्या छीन लिया है और मेरे पास बजुस यानी सिवाय तेरी जात के कोई ऐसी चीज नहीं जिसके इश्क व मोहब्बत में ऐसी मशक्कत शदीद को इस जमात मुहाजरीन ने गवारा कर लिया है। फ़ख्र तेरी रजा जुई और तेरे दीदार की आरजू इनको कशा कशा इस तरह ला रही है, और अगर इनका हक कुछ मुझ पर है तो और इनका हक अगर कुछ मुझ पर है तो यही कि इनको तेरी मारिफत की राह बतलाता हूँ। उसी वक्त खुदा ताला की तरफ से इरशाद हुआ कि ए सैयद मोहम्मद, हमने इस जमात के तमाम सगायर व कबायर गुनाह बख्श दिए और उनसे हमेशा के लिए राजी हुए, हमारी तरफ से उनको ईमान की बशारत सुना दी। इस्लाम का ये खिताब अल्लाह ताला की तरफ से हुआ, जब तक
ये कलाम दोनों का ख़त्म हुआ जब तक, वो जमात तमाम की तमाम टीले पर इस्लाम के पास पहुँच चुकी थी। इमाम मेहदी मौऊद अलैहि सलाम ने उस जमात को मुखातिब करके अल्लाह ताला की तरफ से ये बशारत सुनाई कि अल्लाह ने तुम्हें ईमान, यानी अल्लाह ने अपनी ज़ात तुम्हें अता की, ईमान ज़ातुल्लाह, ये बशारत इस्लाम की। इस्लाम जब ईमान की बशारत दे रहे हैं तो उसका मतलब यही है कि अल्लाह का दीदार और अल्लाह की ज़ात, अल्लाह कह रहा है कि मैं अपनी ज़ात तुम्हें देता हूँ, ईमान ज़ातुल्लाह। तो मेहदी मौऊद अलैहि सलाम ये सहाबा को बड़ा ख़ास ये मौका था जहाँ पर ये ख़ास बशारत तमाम के तमाम जो सहाबा उस वक्त मौजूद थे, ये बड़े ख़ास सहाबा है, उनको मेहदी मौऊद अलैहि सलाम के सदक़े में अल्लाह की तरफ से ईमान की बशारत मिली। अल्लाह ख़ुद कह रहा है कि अल्लाह तुम्हारा है, अल्लाह ख़ुद कह रहा है कि हम तुमसे राज़ी, हमेशा हमेशा की रज़ा, हमेशा हमेशा की रज़ा। ये सहाबा मेहदी मौऊद अलैहि सलाम का खासा रहा है। इस सफ़र में कई मौजूदात हुए हैं। इसी सफ़र का वाक़ा है हज़रत मौलाना मंसूर खान बुरहानपुरी रहमतुल्लाह अलैह, बंदगी में मंसूर खान बुरहानपुरी रहमतुल्लाह अलैह जो सैयदनी खातिम शुदा उनके खलीफे हैं, वो सफ़र के वाक़े के तालुक से एक लिखते हैं। बड़ा अच्छा वाक़ा आपके सामने पढ़ के सुनाता हूँ। सैयदनी खातिम शुदा के आप खलीफे हैं दौलताबाद में, बंदगी अमीन मोहम्मद महाजिर मेहदी और बंदगी में शाह हुसैन अतन के अज़ीरे में आप जाते हुए सीधी तरफ पे एक चबूतरा है बग़ैर चौखंडी का, वहीं पर जो है आपकी मज़ार मुबारक भी है बंदगी मंसूर खान बुरहानपुरी। उनकी किताब है जन्नतुल विलायत सीरत मेहदी है, उसमें ये वाक़ा लिखते हैं कि इसी सफ़र के दौरान एक बहुत खूबसूरत मुकाम पे मैं इस्लाम का काफिला ठहरा हुआ था। बंदगी में सलामुल्लाह रज़ी अल्लाह के साथ थे, उन्होंने इस्लाम ख़ज़ाए हाजात के वास्ते कहीं तशरीफ़ ले जा रहे थे। तो मियाँ सैयद सलामुल्लाह ने वहाँ तबस्सुम किया, मुस्कुराए। मैं इस्लाम ने उनसे पूछा कि तुम्हारे दिल में क्या ख्याल गुजरा। तो बंदगी में सलामुल्लाह रज़ी ने अर्ज़ किया कि कहा कि एक तालिबे इल्म एक हदीस पढ़कर ये मायने कह रहा था कि मेहदी की एक अलामत ये है कि वो जहाँ कहीं जाएंगे सोना चांदी उनकी गवाही देंगे, ज़मीन के छुपे हुए खजाने उबल कर बाहर आएंगे और मेहदी लोगों को बख्शेंगे। मैं इस्लाम ने उनसे पूछा कि क्या कुछ माल तुमको चाहिए। इस्लाम पूछे क्या आपको कुछ माल चाहिए, क्या पूछे मैं इस्लाम, क्योंकि मैं इस्लाम के ज़माने में ऐसा हूँ बल्कि मैं सुना बल्कि वो रहा हूँ। तो मैं इस्लाम ने कहा कि क्या तुमको कुछ माल चाहिए। उन्होंने कहा कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैंने जो सुना था वो बयान किया, जो सुना था वो बयान किया। जब हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम हज़रत सलाम उनके ख्याल ख़तरा गुजरा है, तो जब मैं इस्लाम तहारत से फारिग होकर आने लगे तो उस वक़्त वहाँ के तमाम पहाड़ सोना बन गए और नदी की तमाम रेत के दाने जवाहर लाकीमत बन गए थे। तो ये मसले में मौजूदा हज़रत सलामुल्लाह उनको दिखा दिया। फिर हज़रत इस्लाम ने फरमाया कि मियाँ सलामुल्लाह तुमको जो कुछ दरकार हो ले लो, चाहिए तो ले लो, और साथियों को भी खबर कर दो कि जिस किसी को माल दरकार हो, माल चाहिए, ले ले। जैसे सलामुल्लाह ने कहा कि मुझे नहीं चाहिए, अगर हुक्म हो तो यारों को ये निशाने दिखलाने के लिए कुछ ले लेता हूँ। कि मैं इस्लाम का ये मौजूदा है, मुझे तो कुछ नहीं चाहिए, यारों को बताने के वास्ते कि मैं इस्लाम की नज़र करम के सदक़े में तमाम पहाड़ सोना बन गए और ये नदी के जो दाने हैं, ये जो खतरात हैं, तमाम के तमाम जवाहर बन गए। तो मैं इस्लाम से कहा कि अगर हुक्म हो तो यारों को ये निशाने दिखलाने के लिए कुछ ले लेता हूँ। इस्लाम ने फरमाया कि एक दो मुट्ठी भर कर लो, एक दो मुट्ठी ले लो। तब वो कपड़े में बांध कर ले आए और सब अस्हाब को वो जवाहर दिखलाकर मैं इस्लाम के फरमान मुबारक के मुताबिक कहा कि मैं इस्लाम ने ये हुक्म दिया है कि जिस किसी को जवाहर और सोना दरकार हो जाकर उस पहाड़ से ले वे। तमाम मर्दों और औरतों ने यह सुनकर कहा कि हमको खुदाए ताला के सिवाय कुछ नहीं चाहिए। मियाँ से सलामुल्लाह रज़ी ने हज़रत में इस्लाम से अर्ज़ किया कि कोई भी इन चीज़ों यानी इन जवाहर की तरफ तवज्जो नहीं करता है, यही कहते हैं कि हमको खुदाए ताला के सिवाय कोई चीज़ नहीं चाहिए। तब मैं इस्लाम ने फरमाया कि जो कोई खुदा का तालिब होगा माल नहीं चाहेगा, और जो कोई माल चाहेगा वो खुदा का तालिब ना होगा। फिर मैं इस्लाम ज़मीन से माल निकाल कर फिर मेहदी ज़मीन से माल निकाल कर किसको देवे। इस्लाम फरमा रहे हैं जो खुदा को चाहेगा वो माल को नहीं चाहेगा, और जो माल को चाहेगा वो खुदा को नहीं चाहेगा। फिर मेहदी माल निकाल कर किसको देगा, यानी मेहदी अब माल को चाहने वाला खुदा को नहीं चाहना है तो मेहदी क्या गैर खुदा को चाहने वाले को माल देगा। फिर आगे इस्लाम फरमा रहे हैं कि इस हदीस की मुराद ये है। फिर इस्लाम फरमा रहे हैं आगे फिर मेहदी ज़मीन से माल निकाल कर किसको देवे, ये लोग नहीं जानते कि ये बात दज्जाल की निशानियों में से है। इस्लाम का फरमान है ये दज्जाल बांटेगा माल, माल बांटना दज्जाल का काम है, वो जब आएगा तो माल बांटता हुआ आएगा। लोग जो है मैं इस्लाम से जोड़ डाले, हदीस के मायने नहीं समझे। आगे लिख रहे हैं कि इस हदीस की मुराद ये है कि विलायत मुकैद मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पोशीदा थी
मेहदी का ये काम है कि इसको आश्कारा करे और कुरान के मायने जो ज़हूर नबूवत के ज़माने में मख्फी थे उनको बयान में लाए और बेगुमान जो रिज़्क आए उसे तालिबान खुदा में तकसीम करे। फिर आपने फरमाया कि मुझे हक़ ताला का फरमान होता है कि अव्वलीन और आखिरीन का इल्म यानी फुरक़ान का बयान और कुरान की कुंजी हमने तुझे दी है। फिर मैं इस्लाम ने यह बयान ये फरमाया भी है कि अगर बंदा तन्हाई में कुरान का मुताला कर और मायने सोच कर बाहर आकर बयान करता है तो जालिम और अल्लाह पर इफ्तरा करने वाला होगा। बंदा जो कुछ कहता है करता है और पढ़ता है अल्लाह के हुक्म से कहता है और करता है और पढ़ता है। उसके बाद इस्लाम ने यही कुरान मजीद की आयत बयान की जहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहा है तुम इन्ना अलैना बयानहू और बयान का ज़िम्मा हमारे ऊपर है। इस्लाम ने यही फरमाया कि उससे मुराद यही है कि जो कुरान के जो मायने हैं जो असरार है जो रुमूज़ है इसके जो ख़जाने हैं और विलायत मुकैद मुहम्मदिया का जो फैज़ है वो बांटना होगा। इस्लाम फरमा रहे हैं कि अगर कोई शख्स हज़ार मशक्क़तें करता है और अपनी जान लुटाता है अल्लाह के रास्ते में इस तरह उसे हज़ार बार जान दी जाती है और हज़ार बार अल्लाह के रास्ते में अपनी जान लुटाता है हज़ार मशक्क़तों के साथ उसके बाद अगर उसे फैज़ विलायत का एक ख़तरा नसीब हुआ तो समझो उसने मुफ्त में पाया उस फैज़ विलायत मुकैद मोहम्मद वसल्लम को मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम ने आम खास ये दस्तरखान आम खास लोगों के वास्ते खोल दिया गया है इमामाना मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में। इमामाना मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम का ये सफ़र जारी है जहाँ पे मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम काफ़ी महीनों का ये सफ़र होगा क्योंकि सिंध से खुरासान को जाना है ऐसे इलाके कहाँ जहाँ पे बड़े बड़े पहाड़ थे उनको उरूज करके जाना था और ऐसे कई मुकामात मिलते हैं जहाँ पे दूर दूर तक ज़मीन नहीं थी सिर्फ पहाड़ों का रास्ता था। आपने सुना भी है कि बाज़ जगह पे फ़ख्र फाखे की वजह से सहाबा इंतकाल कर गए तो दफनाने के लिए सख्त ज़मीन थी ज़मीन तक जो है मौजूद नहीं थी। पहाड़ों पे अगर इंतकाल हो रहा है और दूर दूर तक सिर्फ पहाड़ी पत्थर ही है तो कहाँ पे दफनाएंगे। तो इमामाना मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम ने इसी सफ़र के दौरान जब सहाबा इंतकाल कर गए तो मैं इस्लाम नमाज जनाजा पढ़ने के बाद आपने कहा कि एक पर्दा बांधो और मैयतों को पीछे रखो उसके बाद पर्दा हटा दिया गया तो मैयतें गए। तो इस्लाम ने फरमाया ये शरीयत का पर्दा है सामने भी गैब कर सकते हैं लेकिन शरीयत है सब सामने चमत्कार नहीं करना है ये शरीयत का पर्दा है। तो इस्लाम सहाबा को अपने जब दफन किए हैं और जब किसानों में जब खेतों में दफन किए जब किसानों ने वहाँ पे दरख्वास्त की हाकिम को तब इस्लाम ने फरमाया कि खबरें खोदो और लाशों को निकाल दो। तब तमाम के तमाम ने देखा कि ना वहाँ पे लाश है ना लिफाफा है कफन तक मौजूद नहीं है। तो इस्लाम ने फरमाया कि बंदा इस हाथ देता है और खुदा उस हाथ लेता है उनकी पीठ ज़मीन पर लगने नहीं पाती खुदाए ताला अपने दस्ते कुदरत से अपने हाथ से उन्हें उठा लेता है। इस्लाम के सहाबा का ऐसा था वहाँ पे ज़मीन पे पीठ नहीं लगती और उनकी लाश मुबारक को अल्लाह अपने पास उठा लेता है। तो यहाँ पे खबर में भी ऐसा हुआ है बल्कि पहाड़ों पे तो इस्लाम ने वहाँ पे दफन भी नहीं किया है एक पर्दा लगाया और वहाँ का वहाँ जो है लाशों को गायब कर लिया मतलब अल्लाह ताला ने वहाँ पे उन लाशों को उठा लिया। इसके बाद इमामाना मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम यहाँ से आगे बढ़ते हुए जब खुरासान के सफ़र में काफ़ी मौजूदात हैं रास्ते का वाक़ात में भी है कि मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम जहाँ पे एक जगह पे दायरा बांधे थे वहाँ पे एक बड़ा सांप इमामाना मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम के दायरे को पूरा घेर कर आ चुका था वो तमाम के तमाम सांपों का सरदार था। लोगों ने वहाँ पे आपको बाज़ वक़्त बाज़ सीरतों में मिलता है कि जैसलमेर से जब मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम सिंध को आ रहे थे तो वहाँ पे भी एक बहुत ख़तरनाक रास्ता मिला था और उससे ख़तरनाक रास्ता इस सिंध से खुरासान का था जहाँ पे चींटियों के मानिंद सांप भी मौजूद थे। तब अल्लाह इस्लाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने सांपों को हुक्म दिया है कि 3 दिन तक कोई सांप अपने बिलों से ना निकले हमारा हबीब यहाँ से गुजर रहा है। तो तमाम सांपों ने अल्लाह से अहद किया है कि कोई इन मुहाजरीन को धक्का नहीं पहुँचाएगा। तो मुहाजरीन ने देखा कि जब कोई बाहर निकलना चाह रहा था रात में तो कुछ हिसार बना हुआ है बल्कि एक सांप का जो पूरा घेरा हुआ था सांपों का बादशाह था और दूसरे रोज़ मुसलमान होकर इस्लाम का पसखुर्दा पी कर गया। इस्लाम ने यह भी कहा है कि ये सांप उस सांप की औलाद में से है जो गारे सूर में रसूल का जो पसखुर्दा पिया था रसूल की ज़ियारत के वास्ते आया था। इस्लाम ने फरमाया कि उसके करीब ना जाओ वरना वो तुम्हें उसी तरह तकलीफ़ देगा जिस तरह अबू बकर को दी थी। वो सांप भी जो है आशिक रसूल था दीदार के वास्ते आया था वहाँ बाहर भी जो आशिक रसूल बैठे हुए थे वो तकलीफ़ अपने आँखा को नहीं आना बल्कि वो सांप को रोक रहे थे और वो एक अलग तकलीफ़ में है आँखा को देखने के वास्ते। इसलिए इस्लाम ने फरमाया कि उस सांप के करीब कोई ना जाए वरना वो उसी तरह तकलीफ़ देगा जिस तरह
अबू बकर को दी थी। बहरहाल इमामाना मेहदी मौद अलैहि सल्लतु वसलाम यहाँ से आगे बढ़ते हुए कई मौजूदात हुए हैं खुरासान के सफ़र में, मुख्तसरन जो फ़कीर के जहन में है, जो किताब में पढ़ा है वो आपके सामने रख दिया है। इमामाना मेहदी मौद अलैहि सल्लतु वसलाम जब खंदार पहुँचे हैं खुरासान, तब इमामाना इस्लाम का यहाँ पर पहुँचना था। यहाँ पर सिर्फ इस्लाम का 2 हफ्ते क़याम रहा है। यहाँ पर शुरुआत में जहाँ पर इस्लाम गए हमेशा उलमाओं की मुखालिफत रही, लेकिन खुरासान का एक इलाका ऐसा है जहाँ पर मुखालिफत हुई, उसके बाद सब ने कबूल किया। तकरीबन सब ने जहाँ पे मैं इस्लाम का मुकाम रहा है वो तमाम का तमाम बेल्ट इमामाना मेहदी मौद अलैहि सल्लम की तस्दीक से मुशर्रफ हुआ। जब खंदार मेहदी मौद अलैहि सल्लम पहुँचे तब यहाँ पे मिर्ज़ा शाह बेग उस वक्त का वहाँ का जो है हाकिम था, जो मीर जुनून जो फरात का सूबेदार है, पूरा सूबे का पूरा मेन कलेक्टर है समझिए, वो शख्स का बेटा है मिर्ज़ा शाह बेग, जो नौजवान है, 20 साल का नौजवान है, जो शराब का लतखार है, शराब की बुरी आदत में पड़ा हुआ है। बास बाहर वालों के तवारीख में मिलता है कि ये आलिम भी था, कई बड़ी किताबों के हवाशी हाशिए वगैरह जो है इसके आलिम ने लिखे हैं, लेकिन हुकूमत पे फायज होने के बाद बहुत बुरी आदतों में पड़ चुका था और नशे के आलम में बड़ा हमेशा शराब की बोतल उसके साथ रहती थी, कहीं भी जाता और नशे में वो मस्त रहता था। इमामाना मेहदी मौद अलैहि सलाम की जब आने की खबर उलमाओं को मिली कि एक सैयद हिंदी हिंदुस्तान से आए हैं जो मेहदी होने का दावा करते हैं और अपनी मेहदीयत की तस्दीक को फर्ज कहते हैं और अपने इनकार को कुफ्र कहते हैं और मुनकिर को काफिर कहते हैं, तो उलमाओं में एक धूम धड़ाका था और चश्मे सर से खुदा को दिखलाने का दावा करते हैं। तब इमामाना मेहदी मौद अलैहि सलाम की शिद्दत से मुखालिफत के वास्ते वहाँ के उलमाओं ने सबसे पहले खाजी के जरिए और कोतवाल के जरिए मेहदी मौद अलैहि सलाम को नमाज जुमे के दिन जामे मस्जिद को बुलवाया गया। मैं इस्लाम खुद जो है जामे मस्जिद को जाते हैं, आप मिनाजुल तक़वीम वगैरह में पढ़ेंगे कि मैं इस्लाम हर जुमे को जो है जामे मस्जिद को आप जाते थे और जमात को छोड़ते थे और नमाज जहर अदा करते थे। तब यहाँ पे सिपाही आए और चंद शरीर लोग आए और कहा कि आपको जामे मस्जिद बुलवाया गया है। तो इस्लाम ने फरमाया कि हम आ रहे हैं। फिर दूसरी बार फिर थोड़ी देर फिर आ गए, फिर एक जमात आई, फिर चंद शरीर लोग आए और कहा कि आपको बुलवाया जा रहा है, छिड़के देने लगे मैं इस्लाम को। तो मैं इस्लाम फरमाया कि भाया वजू कर रहे हैं, हम आ रहे हैं, सब तैयारी कर रहे थे। फिर आए और मैं इस्लाम का जो है कमरबंद पकड़ के मैं इस्लाम को खींचा गया, बाद सहाबा को जो है सर पे मारा भी गया, बंदी में शायद उनकी जो है पगड़ी खींची गई, आपके सर के ऊपर जो है डंडे मारे गए। तब मेहदी मौद इस्लाम के सहाबा ने कहा कि अगर आप हुक्म दें तो जो है हम जंग करते हैं। तो मैं इस्लाम ने फरमाया कि बंदा खुदा के हुक्म का ताबे है, अपनी हिकमत का, अपने इल्म का नहीं, इस्लाम को अल्लाह का हुक्म नहीं हुआ था। इमामाना मेहदी मौद अलैहि सलाम को जब कमरबंद पकड़ के खींचा गया, मैं इस्लाम को नालेन पहनने की तक जो है मोहलत नहीं दी गई। मैं इस्लाम के सामने कोई नालेन लाके रख रहे भी थे, तब मैं इस्लाम को जब खींच के ले आया गया तो मैं इस्लाम ने फरमाया कि कोई मजायका नहीं, कोई बात नहीं, बंदा 1000 मील खुदा तआला की राह में नंगे पैर चलेगा, अल्लाह के वास्ते 1000 मील तक हम जो है बगैर नालेन के चलने के लिए तैयार हैं। फिर कोई सहाबी दौड़ते हुए लाए आए और मैं इस्लाम के सामने नालेन रख दी और मैं इस्लाम नालेन पहनकर आगे बढ़ गए। खंदार के बाहर में इस्लाम ठहरे हुए थे, जो किले का दरवाज़ा था, उलमाओं ने आजमाने के वास्ते या शरारतन मेहदी मौद अलैहि सलाम के आने से पहले उस दरवाजे को कुबल लगवा दिया, आया देखने के वास्ते कि मैं इस्लाम से क्या जहूर में आता है। मैं इस्लाम करीब पहुँचे ही थे कि वो कुफल खुद ब खुद खुल गया। इमामाना मेहदी मौद अलैहि सलाम शहर की जामे मस्जिद में दाखिल हुए और सीधा सफ़े अव्वल पर आकर मेहदी मौद अलैहि सलाम जो है बैठ गए। मौलवी शरीफ वगैरह मिलता है कि जब इस्लाम दाखिल हुए हैं तो उलमा में इस्लाम को गाली देने लगे। इस्लाम का देखिए सबर का पैमाना, आप खामोश गए और जाकर वहाँ पे बैठ गए, यहाँ तक कि मिर्ज़ा शाह बेग अब जो हाकिम है वहाँ का, जो गवर्नर है, उसकी सवारी है, वो नशे की हालत में धुत है और हाथ में शराब की बोतल लिया हुआ अब मस्जिद में दाखिल हो रहा है। तो सोचिए उस वक्त कितने ख़राब हालत है मुसलमानों की। तो मैं इस्लाम से किसी ने अर्ज किया कि मीरा जी ये खुरासानी बड़े ज़ालिम हैं, पहले से अर्ज़ किया था जब दाखिल हुए थे, ये खुरासानी बड़े ज़ालिम हैं, हम हिंदी हैं, ज़ुबान की वजह से अपना पयाम नहीं पहुंचा सकते, इसीलिए इसमें मसलहत यही है, साहब इस्लाम को कह रहे हैं कि मसलहतन अगर आप काम लेंगे तो अभी आप अपना दावा ना करें जब तक कि हम उनकी ज़ुबान ना सीख लें और जब तक कि उनका दिल हमारी तरफ मायल ना हो जाए। मैं इस्लाम को मशवरा दे रहे थे, तो मैं इस्लाम ने फरमाया कि अगर दावे महदियत तुम्हारी क़ुव्वत से है तो मसलहत से काम लिया जाएगा, और अगर खुदा ताला की तरफ से है तो अल्लाह ताला बतला देगा, अगर अल्लाह की तरफ से है तो अल्लाह जो है बता देगा। तो इमामाना मेहदी मौद अलैहि सलाम जब जामे मस्जिद में आप सफ़े अव्वल पर जलवा अफरोज़ बैठे हुए थे, हाकिम की सवारी आई, नशे की हालत में धुत है,
और हाथ में शराब का शीशा लिया हुआ इमाम मेहदी मौद अलैहिस्सलाम के हुजूर आया। तब किसी ने कहा कि मीरा जी ये शहबेग आता है शराब पिया हुआ और लापरवाह और बहुत शरीर है। तो इस्लाम ने फरमाया कि खामोश रहो और आने दो, दुनिया की मस्ती रखने वाले बंदे के पास आकर होशियार हो जाते हैं, ये पेशाब की मस्ती है कब तक रहेगी। दुनिया की मस्ती रखने वाले वो कभी नहीं उठते, होशियार शेर खुद रोई मस्ती में मस्ते मस्ते दुनिया होशियार कर दे ताशहर मस्त दुनिया ता कयामत बेखबर, मस्ते में होशियार गर्दत ता सहर मस्ते दुनिया ता क्यामत बेखबर। यानी जो शराब के नशे में रहता है उन्हें सुबह तक उड़ जाता, लेकिन जो दुनिया के नशे में रहता है उन्हें क्यामत तक नहीं उठता। दुनिया की मस्ती बड़ी खतरनाक है, जो शराब का नशा रखने वाला है वो सुबह तक उड़ जाता, उसका नशा चढ़ जाता, लेकिन जो दुनिया की मस्ती में है वो ता क्यामत बेखबर है। इस्लाम ये फरमा रहे हैं कि बंदे के पास दुनिया की मस्ती रखने वाले बेखबर जो रहते हैं वो खबरदार हो जाते हैं, होशियार हो जाते हैं। ये पेशाब की मस्ती में इस्लाम ने इसको देखिए ये कहा है, इस्लाम के अल्फाज हैं, ये पेशाब की मस्ती है कब तक रहेगी, ये गंदी चीज़ की मस्ती कब तक रहेगी। तो हज़रत इस्लाम के सामने वो एक जगह बैठ गया और जो लोग ज़ुबानदराज़ी कर रहे थे, शोर गोवा कर रहे थे तमाम उलमा, तब उन सबको उसने जो है मना किया और बड़ी झिड़की दी हाकिम आए। उसने कहा कि पहले इस सैयद को जो है अपना बयान तो करने दो, इनका दावा हम सुनेंगे, उसके बाद जो करना है वो करेंगे। तब सब जो है हाकिम के कहने पर खामोश रहे। उसके बाद इमामना मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम ने सूरह हूद के हुमन कान आला बजीनती वाली आयत का जो बयान किया है, उस वक़्त पे हाकिम का नशा तो फौरन काफूर हो गया, ख़त्म हो गया और वो तायब हुआ, सारो ख़तार रोने लगा। बयान ही के दौरान दो तीन मरतबा उठ खड़ा हुआ कि मैं इस्लाम के हुजूर में कैसी जो है ये गुस्ताखी की है। मैं इस्लाम जो है इशारे से उसे बिठाते गए हैं, उसके बाद उसने जो है माफ़ी चाही। शहबेग जो था मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम ने जब बयान ख़त्म किया, उसके बाद शहबेग से पहले मुल्ला नूर एक वहाँ के बहुत बड़े आलिम थे, उन्होंने इमामना मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम की तस्दीक की। उसी के साथ शहबेग ने भी मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम की तस्दीक की और उसके बाद में दूसरे उलमा भी जो थे उन्होंने भी इमामना इस्लाम की जो है तस्दीक की। बड़े बड़े उलमा में इस्लाम की तस्दीक किए हैं और मैं इस्लाम के फ़कीर हुए हैं, सहाबी बने हैं और मैं इस्लाम के साथ फरा मुबारक भी गए हैं। शहबेग ने इमामना मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम की तस्दीक करने के बाद मैं इस्लाम के साथ जो है हुजरे तक गए हैं और मैं इस्लाम ने अस्सलाम वालेकुम कह के कोई तवज्जो नहीं उस तरफ, मैं इस्लाम के दायरे तक गए हैं शहबेग, और उसके बाद मैं इस्लाम जो है अस्सलाम वालेकुम कह के अपने हुजरे में गए। तीन दिन तक शहबेग ने मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम की जो है ज़ियाफ़त की, खाना वगैरह भिजवाया गया। चौथे दिन इमामना मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम ने ज़ियाफ़त को रिजेक्ट कर दिया और ये कहा कि मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी ने बंदे ने तीन दिन ज़ियाफ़त कबूल की, तीन दिन से ज़्यादा ज़ियाफ़त कबूल करना खिलाफ़ सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तीन दिन दावत कबूल करना है, तीन दिन के बाद जो है दावत मुसलसल तीन दिन के बाद दावत आप कबूल नहीं कर सकते। तो मसलन ने तीन दिन दावत कबूल की, उसके बाद इमामना मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम यहाँ से आप आगे बढ़ गए। दो हफ्ते यहाँ पर मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम का क़याम रहा है, यहाँ से मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम फराह मुबारक के ख़ास मुकाम में पहुँचे हैं जहाँ पर इमामना मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम का विसाल होना है और यहीं पे मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम का मदफन होना था। ये बड़ा ख़ास मुकाम है जहाँ पे मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम दिलाराम वगैरह होते हुए फराह मुबारक को पहुँचे हैं। फराह मुबारक के बाहर ही मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम एक बाग में आपका क़याम रहा है, तकरीबन छः महीने या साल भर इस्लाम का फराह मुबारक के बाहर क़याम रहा। फराह मुबारक में मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम शहर के अंदर सैयदैन की आमद के बाद दाखिल हुए। उधर बंदगी मियाँ सैयदना शाह खुदमीर सिद्दीक़ विलायत रज़ी अल्लाह तआला बंदगी मियाँ शाह नेमत रज़ी अल्लाह तआला और दूसरे साहबा बंदगी मियाँ निज़ाम गालिब रज़ी अल्लाह जो मैं इस्लाम के हुक्म से गुजरात अपने मुतालिकीन को लाने गए थे, और बंदगी मियाँ सैयदना शाह खुदमीर रज़ी अल्लाह तआला ने जब अर्ज़ किया था कि बंदे को किस लिए भेजते हो कि बंदे को बीवी बच्चे नहीं, तो मैं इस्लाम ने फरमाया था कि भाई सैयद खुदमीर जाओ खुदा तआला के हुक्म से भेजता हूँ, अल्लाह अपने दीन को ज़्यादा करने के लिए भेज रहा है। बंदगी में सैयदना शाह खुदमीर सिद्दीक़ विलायत रज़ी अल्लाह अन्हु पटन पहुँचते हैं और पटन पहुँच कर चापानियर जहाँ पे बंदगी में रहा सैयद महमूद शाह मेहदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सुल्तान महमूद बेगड़े के पास कसब कर रहे थे, इत्तला भिजवाते हैं कि बंदे को मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम ने आपको लाने के वास्ते भिजवाया है, दीन का ज़्यादा होना है इनसे। बंदगी मीरा सैयद महमूद शाह मेहदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु चंद रोज़ तक आपका, चूँकि बादशाह की वजह से बादशाह रुख्सत नहीं दे रहा था सानी मेहदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सानी मेहदी का वो पैगंबरों वाला
कसब था, तकरीबन 5 से 6 साल सारे मेजरन का कसब रहा है। इससे पहले गलती से शायद मैंने 3 साल कहा है, तकरीबन 5 से 6 साल 904 हिजरी से 909 हिजरी तक सानी मेहदी रज़ी अल्लाह तआला का ये कसब रहा है। 909 हिजरी की ज़िलहजा में ये मुबारक काफिला, ज़िलहजा या ज़िलहजा में ये मुबारक काफिला यहाँ से गुजरात से निकलकर फरा मुबारक को 910 हिजरी के 6 महीने जहाँ पे थे रमज़ान, या रमज़ान से पहले जो है ये काफिला वहाँ पे पहुँचता। 6 महीने का यही इनका सफ़र रहा है। बंदगी मेरा सैयद महमूद सानी मेहदी रज़ी को जब वो ख़त सलामुल्लाह रज़ी ने जो ख़त लिखा था जहाँ पे मैं इस्लाम ने ये लिखवाया था कि ऐसा मत लिखो बल्कि ऐसा लिखो कि जहाँ पे सैयद मोहम्मद है वहाँ पे सैयद महमूद है, सैयद महमूद ठट्टा में है और सैयद मोहम्मद चापनर में है, मतलब जहाँ पे सानी मेहदी है वहाँ पे मेहदी महमूद है और जहाँ पे मेहदी महमूद है वहाँ पे सानी मेहदी है। इस्लाम का जब ये ख़त मिला उस वक्त पे हज़रत सानी मेहदी रज़ी अल्लाह तआला का एक अजीब आलम हो चुका था और आपने शायद उन्हीं दिनों में उसी रात को आपने ये ख्वाब देखा आलम रुया में। सानी मेहदी रज़ी ने देखा कि खातिमैन अलैहिस्सलाम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मोहम्मद मेहदी महमूद अलैहिस्सलाम दोनों जलवा अफरोज़ हैं और हज़रत सानी मेहदी रज़ी अल्लाह तआला ये इम्तियाज़ नहीं कर सक रहे हैं, ये फ़र्क नहीं कर सक रहे हैं कि आया इसमें मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है और वालिद बुज़ुर्गार कौन है, फ़र्क नहीं कर सकते। इतने में इमामना मेहदी महमूद अलैहिस्सलाम खुद जो है आगे बढ़ के फरमाते हैं कि भाई सैयद महमूद अपने जद अमजद मोहम्मद रसूलुल्लाह की ख़दमबोसी करो। हज़रत सानी मेहदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मोहम्मद रसूलुल्लाह की ख़दमबोसी करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उसके बाद इमामना इस्लाम की ख़दमबोसी करते हैं। हरदो खातिमैन सानी मेहदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का सीधा और बायां हाथ पकड़े हुए उनकी देवड़ी के बाहर ये कहते हुए लाते हैं कि भाई सैयद महमूद ये जगह तुम्हारे रहने के लायक नहीं, अब हमारे पास चले आओ। आलम ख्वाब से आप बेदार हुए तो अपने आप को उसी जगह पर पाए जहाँ पे ख्वाब में खातिमैन ने छोड़ा था। सानी मेहदी का जिस्म सराफा नूर बन चुका था। अब देखिए दरवाजे दीवारें वगैरह सुबह हैं लेकिन जो है जिस्म बाहर निकल के आ गया, तमाम का तमाम जिस्म सानी मेहदी रंग का सराफा ला इला बन इल्ला बन गया था। 18 साल की उम्र में दानापुरी ही में इस्लाम ने यह बशारत दी थी। तो हज़रत सानी मेहदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उसी वक्त पे आपने तर्क दुनिया क्या है वहीं से आप वापस एक कदम पीछे नहीं लिए। दया रत्नी के यहाँ से आपने बीबी कदबानू रज़ी अल्लाह तआला को भिजवाया कि बंदे को मेहदी मौत का हुक्म हो चुका है, बंदा यहाँ से मैं इस्लाम की सोहबत के लिए जा रहा है, तुमको तुम्हारा हक है, तुम तुम्हारे जो है वालिदैन के पास जाओ, अल्लाह जो कुछ भी देगा बंदा तुमको पहुँचा देगा। तो बीबी कदबानू रज़ी अल्लाह तआला ने उस वक्त अर्ज़ किया कि बांदी आपके साथ चलेगी। तो मैं सानी मेहदी रज़ी ने फरमाया कि बंदे के पास उतने पैसे नहीं है कि तुम्हें सवारी के उतने पैसे नहीं कि तुम्हें साथ ले चल सकूँ। बीबी कदबानू रज़ी अल्लाह तआला उस वक्त प्रेगनेंट है, बीबी फरमाती है कि बांदी अपने पैरों पर चिंदिया बांध कर आपके साथ चलेगी और मैं इस्लाम के पास पहुँचेगी। तब सानी मेहदी रज़ी अल्लाह कुछ भी आपके देखिए हालांकि इतने बड़े पोस्ट पे हैं, बीबी कदबानू रज़ी अल्लाह तआला ने अपना जो कुछ के आपके पास जेवर था हज़रत सानी मेहदी की खिदमत में ला के रखा। हज़रत सानी मेहदी रज़ी ने वो तमाम का तमाम जेवर बेचा और काफ़ी कर्ज आपके ऊपर था, आपने वो कर्ज जो है कर्जदारों को अदा किया, नौकरों की तनख्वाहें दी, उसके बाद जो है एक पालकी का इंतज़ाम किया और हज़रत बीबी कदबानू रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के साथ आप राधनपुर के मुकाम पर पहुँचे जहाँ पर पहले से बंदगी में शाही नेमत रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 49 तालिबान खुदा मतलब जो नए तालिबान खुदा थे तर्क दुनिया करके आए थे उनके साथ आप वहाँ पे हज़रत सानी मेहदी का इंतज़ार कर रहे थे। उसी मुकाम पे बंदगी में सिद्ध शाह खुदमीर सिद्दीक़ विलायत रज़ी अल्लाह तआला भी अपने जो नए फ़ुकरा इकराम चल के आए थे इस्लाम की सोहबत के वास्ते आप जा रहे हैं वो भी जो है वहाँ पे आके जमा हुए। यहीं से ये मुबारक काफिला जिसको रहमतुल्लाह काफिले के नाम से हमारे कौम में याद किया जाता है, सराफा अल्लाह की रहमत है, ये मुबारक काफिला यहाँ से निकलता है राधनपुर से और इमामना मेहदी मौद अलैहिस्सलाम के हुजूर में उस वक्त पहुँचता है जब मैं इस्लाम की हयात मुबारक में सिर्फ 6 महीने बाकी थे। इस्लाम फरा मुबारक को पहुँच चुके थे तकरीबन 1 साल का अरसा हो चुका था और उसके बाद जो है हज़रत सानी मेहदी हज़रत बंदगी में शाह खुदमी रज़ी अल्लाह बंदगी में शाह नेमत रज़ी अल्लाह और दूसरा मुबारक काफिला यह है ये तमाम का तमाम उस वक्त में इस्लाम के हुजूर पहुँचते हैं। काफ़ी वाक़ियात हैं फरा मुबारक के अहम वाक़ियात हैं, अल्लाह चाह तो अगली नशीस में इमाम इस्लाम ने फरा मुबारक में भी बल्कि अपनी तमाम ज़िंदगी में जहाँ कहीं पर किसी वली का जिक्र आया तो मैं इस्लाम ने जो बशारत दी उसको एक ख़ुसूसी तौर पर अगर एक अलग से मन मना के पेश किया जाए तो अच्छा रहेगा। इंशाल्लाह अगली नशीस में अल्लाह चाह तो अल्लाह मौका देगा तो वो औलिया अल्लाह जिनके तालुक से मैं इस्लाम ने बशारात दी हैं उनके तालुक से कहा जाएगा और कुछ परा मुबारक की भी वाक़ बयान की जाएगी वाक़